तो गाइस आज हम जा रहे हैं चिड़ियाघर। तो मैं अपना बोरा बिस्तर बांध कर कुछ गरीब मित्रों के लिए सामान लेकर निकल पड़ता हूँ। तो ये रही मेरी सस्ती लैम्बोर्गिनी है, उसको लेकर मैं निकल जाता हूँ। पास ही में कुछ ही मित्र मेरा इंतजार कर रहे होते हैं। इससे पहले ये निब्बा निब्बी वाली हरकतें करे हम निकल लेते हैं। पेट्रोल डालने के बाद मेरा भुक्कड़ दोस्त मेरा कुरकुरा खा लेता है, जिसको देख के मेरा मन तो मैं इंस्टाग्राम की रील्स बनाने के लिए कपड़े चेंज कर लेता हूँ। रास्ते का मौसम बड़ा सुहाना हो रहा होता है, तो रास्ते में हम दाल बाटी के लिए दोने पत्ता ले लेते हैं। उसके बाद मैं केला खाता हूँ और उसका छिलका मैं अपने दोस्त को देता हूँ। उसे तो पसंद नहीं आता, तो मैं उसके आगे वाले को देता हूँ क्योंकि उसका मुंह छिलके जैसा है। रास्ते में केला खाते हुए हमें डीजे वाले बाबू मिल जाते हैं। रास्ते का मौसम बड़ा मस्त था और मेरा चेहरा भी वही बड़ा मस्त था। ये भाई साहब रास्ते में ऐसे चल रहे थे जैसे गार्डन हो। रास्ते में फिर हम एक अच्छी जगह रुकते हैं। उसके बाद हम लोग मस्ती करते हैं और एक दूसरे की टांग खिंचाई करते हैं। खूबसूरत चेहरा दिखाने के बाद में कुछ गरीबों के लिए पानी भरता हूँ। और ये क्या साक्षी और कनिष्का का प्यार इतना घेरा हो गया। बाकी का वीडियो तुम पार्ट 2 में देखना।